मालूदाह जलप्रपात। ये खूबसूरत झरना चतरा के पश्चिम में करीब 8 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। 5 किलोमीटर तक गाड़ियों के जरिए और फिर 3 किलोमीटर पैदल चलकर आप इस झरने तक पहुंच सकते हैं। ये खूबसूरत झरना 50 फीट की ऊंचाई से गिरता है। इस झरने का आकार इस प्रकार का है कि जैसे कोई अर्ध गोलाकार पहाड़ को काटा गया हो। ये नजारा इस जगह को और भी खूबसूरत और मनमोहक बनाता है।